फ्रीज़र और फ्रिज रहेगा इसमें क्या करना है, नॉर्मल फ्रिज रहेगा। फ्रीज़र को फ्रिज करने के लिए आपको ये मिडिल बटन प्रेस करने का है, फ्रीज़र कन्वर्शन। इसे प्रेस करने से आपको माइनस टेम्परेचर कन से लाइट चल जाएगा, फ्रिज कन लाइट आएगा। इसमें क्या होता है, आपको एक्स्ट्रा फ्रिज हो जाएगा, फ्रीज़र को फ्रिज बना सकते हैं आप। 3 सेकंड्स प्रेस करना है, प्रेस करना। और एक चीज़ क्या है, अगर ऑफ़ करना चाहिए तो और एक बार ये बटन दबाया तो ऑफ में लाइट आएगा। इससे क्या होगा, आपको फ्रीज़र सेक्शन ऑफ में चल जाएगा, फ्रिज सेक्शन ऑन पे ही रहेगा। और एक जो फोर्थ वाला है वेकेशन मोड, इससे क्या होता है, आपको नॉर्मली अगर गांव को जा रहे हैं आप 10 दिन के लिए, 1 वीक के लिए अगर गांव को जा रहे हैं, वो ऑप्शन के लिए आपको क्या है ना, फ्रिज का जो बटन है, फ्रिज टेम्परेचर बटन, इसको क्या है ना, आपको यहाँ पर लेके आना पड़ेगा लाइट को। इससे क्या होगा, आपको नीचे सेक्शन जो है ना आइडियल में चल जाएगा, ऑफ रहेगा। और एक ये बटन दबाने से फ्रीज़र कन्वर्शन माइनस टेम्परेचर को चल जाएगा, यानी कि आपको फ्रीज़र होगा। इससे क्या होगा, उसके बाद जो है ना होमेलन, अगर घर में आप अकेला है तो उससे बेनिफिट क्या होगा, आपको नॉर्मल इतना जगह यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है, पावर बिल भी ज़्यादा रहेगा। उससे आपको क्या है ना, नीचे सेक्शन ऑफ में लेके फ्रीज़र कन्वर्शन मोड 3 सेकंड दबाया तो फ्रिज बन जाएगा वो। उससे क्या होगा, मिनी फ्रिज के सर का यूज़ कर सकते हैं आप। उससे बेनिफिट क्या है ना, आपको 75% एनर्जी सेविंग रहेगा ये तरीके से यूज़ करने के लिए।